हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हील इजी विद सरी। चलिए आज हम बात करते हैं कान में से जो आवाज़ आती है ना, बस सिंपल सा इलाज जो कोई भी कभी भी फटाफट कर सकता है, उस तरीके का इलाज आज मैं कलर ट्रीटमेंट बता रही हूँ। फिर धीरे धीरे मैं मैग्नेट्स पे भी आ जाऊँगी। कलर से जैसे कान से कितनी तरीके की आवाज़ आती है ना, कैसे मधुमक्खी की आवाज़ आ रही हो जैसे, फिर उसके बाद में कहीं पानी की आवाज़ आ रही है, कभी सीटी बजने का आवाज़ ना, अलग अलग तरीके का जो आवाज़ होता है वो अलग अलग सिम्टम्स देता है, अलग अलग ऑर्गन की एनर्जी डिस्टर्ब हुई रहती है उसका। लेकिन हमें एक सिंपल इलाज करना है, वो है बोथ स्मॉल फिंगर पे जो हमारे कान है वो बोथ स्मॉल फिंगर के मिडिल जॉइंट पे प्लॉटेड है अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर। तो ये जो मिडिल जॉइंट है इस पे हम यूज करेंगे लाइट ब्लू कलर। ठीक है, ये देखिए इस तरह का लाइट ब्लू कलर हमें यूज करना है। ठीक है, यूज करना है ये। इससे क्या करना है, जो मिडिल जॉइंट है सबसे पहले तो हम मिडिल जॉइंट को ट्विस्ट करेंगे। ठीक है, इस तरह से ट्विस्ट करना है, इस तरह से डेली प्रेशर देना है ऊपर नीचे और आजू बाजू, इस तरह से डेली एक एक मिनट 2-3 बार दिन भर में प्रेशर देना है उसे। ठीक है, इस तरह से दोनों हाथों में प्रेशर देना है, दोनों जॉइंट पे, स्पेशली वो स्मॉल फिंगर के मिडिल जॉइंट पे। फिर उसके बाद जो दूसरा हमारा करस्पॉन्डेंस होता है वो थंब के साइड में, क्योंकि हमारे फेस के साइड में है कान, उसी तरह जो हमारा फेस का करस्पॉन्डेंस है, फेस का करस्पॉन्डेंस अंगूठे में यहाँ आता है ना, जस्ट साइड में होता है हमारा कान का। तो हमें इस तरह से उसे भी ट्विस्ट करना है। अच्छी तरह से आप ट्विस्ट करोगे डेली 1 मिनट। अगर कान के साथ साथ ये भी हैवी है तो आप यहाँ पे भी पकड़ के ट्विस्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये जो है हमारा हेड एरिया जो है उसके लिए है, तो यहाँ पे भी आप ट्विस्ट करिए, साइड में भी ट्विस्ट करिए। स्पेशली कान के लिए ये जो लाइन है इसे थोड़ा सा ऊपर पकड़ के इस तरह से ट्विस्ट करते रहना है। ठीक है, इस तरह से जब आप ट्विस्ट करोगे तो आप देखोगे कि आप काफ़ी अच्छा फील होगा। यहाँ पे पेनफुल भी होगा, अगर कोई तकलीफ होगी कान में तो हल्का पेनफुल भी होगा। तो हमें इस तरह से डेली ट्विस्ट करना है। उसके बाद हमें यूज़ करना है ब्लू कलर। ठीक है, इस तरह का लाइट ब्लू कलर लेना है, कोई भी डार्क ब्लू और ऐसा सब कलर नहीं यूज़ करना है, क्योंकि अलग अलग एनर्जी, अलग अलग ब्लू, जैसे ये इसकी जो प्रवृत्ति है वो है हीट की। ठीक है, और हमें वहाँ पे हीट प्रोड्यूस करना है। तो हमें कैसे करना है, ये देखिए मिडिल जॉइंट पे ब्लू कलर से इस तरह से बोथ स्मॉल फिंगर के मिडिल जॉइंट पे लाइट ब्लू कलर लगाना है। ठीक है, और उसके साथ में ये ट्विस्ट, बोथ थंब ट्विस्ट करना है। आप देखेंगे कि थोड़े ही दिनों में धीरे धीरे जो आपके कानों में सीटी बजती थी या मधुमक्खी का आवाज आता था या फिर पानी बहने का होता था, उस सब में आराम मिल जाएगा आपको। थैंक यू फ्रेंड्स।